आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे टर्की की राजधानी अंकारा की, जहां एक इलाके में अचानक आई बाढ़ से सब कुछ डूब गया। अंकारा में बारिश के बाद तबाही का वो मंजर दिखाई दिया जो कि आपने पहले नहीं देखा होगा। सड़क पर इतना पानी भर गया कि उसने नदी की शक्ल ले ली। पानी के रास्ते में जो कुछ भी आया वो बह गया। अचानक आए सैलाब से शहर की सड़कों पर खड़ी गाड़ियों के साथ ही आसपास की दुकानें और घर भी बह गए। इस दौरान अपनी जान बचाने के लिए लोग बहती हुई गाड़ियों के बोनट और छत पर चढ़ गए और किसी तरह से अपनी जान बचाई। तो दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इन तस्वीरों को देख करके आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये जो बाढ़ थी, सैलाब था, ये कितना बड़ा था। जो भी इसके रास्ते में आया वो बहता चला गया।